बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन किराम, मोस्टली कैंडिडेट जो है जीएचके की जो इंटरव्यूज़ एंड टाइपिंग टेस्ट है उसके बारे में पूछ रहे हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली जो है गाइड करूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है हर वक्त मिलता रहे। लेकिन नाज़रीन किराम, जैसे कि अब सबको पता है कि कराची, क्वेटा और लाहौर सेंटर्स के जो रिटन टेस्ट है और इंटरव्यू सब कुछ जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। सिर्फ रावलपिंडी सेंटर्स के जो इंटरव्यूज़ और जो है टाइपिंग टेस्ट बाकी है। मोस्टली कैंडिडेट रावलपिंडी सेंटर्स वाले पूछ रहे हैं। देखिए नाज़रीन किराम, रिटन टेस्ट के बाद जो है आपकी जो कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्टेड होंगे उनकी सिर्फ उनके टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यूज़ होंगे। सबसे पहले जो शॉर्टलिस्टेड होंगे, सबसे पहले उन तमाम कैंडिडेट्स का जो है टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट के बाद जो है इंटरव्यू होगी। चाहे अगर कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट क्लियर करे या फेल, उन सब का जो शॉर्टलिस्टेड होंगे टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू के, उन सब का जो है सेम डे टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू जो है होगा। ठीक है। सो नेक्स्ट प्रोसेस जो है रिटन टेस्ट के बाद वो है टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू। टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को टेस्ट कंडक्ट होने के तकरीबन 10 दिन या 12 दिन के अंदर जो है जीएचके के जो हेड क्वार्टर है वो इन्फॉर्म करेगी। सो जो रावलपिंडी सेंटर्स के जो टाइपिंग टेस्ट इंटरव्यू होगी वो दिसंबर के एंड में एक्सपेक्टेड है। सो नाज़रीन इकराम, ये थी इंफॉर्मेशंस जो मैंने आपके साथ शेयर की टाइपिंग टेस्ट इंटरव्यू के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है हर वक्त मिलता रहे। और आपको एग्ज़ामिनर ने भी बताया होगा कि जो इंटरव्यू और टाइपिंग टेस्ट है वो दिसंबर के एंड में होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।